spine is affected, we usually go through the entire chain. Hip गए, अभी knee करेंगे, उसके बाद foot and ankle भी करेंगे. Sacroiliac joint dysfunction एक बहुत common disorder है. We are going to treat that dysfunction and we will also ask the patient कि कैसे हुआ है. पहले देख लेते हैं उनका एक्सरे. ये है whole spine एक्सरे. इसमें हमारा लेफ्ट साइड में दिख रहा है कि यहाँ पे जो कर्वेचर होना चाहिए वो थोड़ा सा ज्यादा है, यानी हायर लॉर्डोसिस. और जब हम इस एंगल में आएंगे विच इज एपी व्यू, उसमें दिख रहा है कि यहाँ पे दिस इज sacroiliac joint राइट एंड लेफ्ट. उसमें sacroiliitis का कुछ साइन एंड सिम्टम्स मिल रहा है, जैसे वाइट हो गया, दोनों जो इलियाक क्रेस्ट है ये थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ है कंपेयर टू दिस. सो देयर आर मल्टीपल थिंग्स गोइंग ऑन इन द sacroiliac joint. आइए अभी बात करते हैं हमारे पेशेंट के साथ और उनसे पूछते हैं और जानते भी है कैसे हुआ है. আপনার কোমরের ব্যথাটা কতদিন ধরে স্টার্ট করেছে? মোটামুটি তাদের 5-6 মাস হয়ে গেছে. যখন শুরু হলো কোনো কি ঝটকা লেগেছিল বা আস্তে আস্তে শুরু হলো, কিভাবে শুরু হলো? হঠাৎ করে একদিন বাড়িতে অনুষ্ঠান ছিল, সারাদিন দাঁড়িয়েছিলাম, রাত্রির বেলা থেকে ফোনে প্রচুর পেন শুরু হয়. আচ্ছা, যে পেনটা পরের দিন আমি উঠতে পারিনি, ডাক্তার দেখাই ওখান থেকে পড়াই. তারপর যখন পেন কিলার খেতাম বা ব্যায়াম করতাম ঠিক ছিল, আবার যে আচ্ছা, এইটা আমাকে বলুন, যেদিন আমাদের সঙ্গে এসেছিলেন ফার্স্ট টাইম কনসালটেশনে, 10-এর কত ব্যথা ছিল? 10-এ বসছিল, 10 যে ছিল, উঠে দাঁড়ান, কোথা দিয়ে ব্যথাটা নামছিল আগে বলা? এরা ফোরটার পোর্শন থেকে এরকম ভারী হয়ে যাচ্ছিল, ভারী হয়ে যায়, পায়ের নিচে আনছিল, পুরো নিচে চলে যাচ্ছিল, পুরো আঙুলের দিকে যাচ্ছিল, পুরো এইভাবে. ऑडियंस लोग आपको दिख रहा है कि उनका sacroiliitis या sacroiliac joint dysfunction हुआ. उसमें से उनको नीचे की तरफ एक भारीपन, एक नमनेस, एक टिंगलिंग जा रहा है विच इज सिमिलर टू sciatica, मोस्टली pseudo sciatica हम बोलेंगे. तो ये किस लिए हुआ है हम एक्सरे में बताए. अभी इसी का ट्रीटमेंट होगा, आप देखते रहिए और देखिए इनका कितना अच्छा हो रहा है. Diaphragmatic release जो मैं अभी कर रहा हूँ, this is one of my favorite go-to in cases of spinal pain origin या sacrum dysfunction, क्योंकि diaphragm जो होता है उसका बहुत सारा काम है other than obviously breathing या respiration. तो उसी का हम रिलीज कर रहे हैं and that will help to release the posterior aspect of the lumbar spine. क्या होता है वो खींच लेता है. And this also helps in equating or balancing intrathoracic pressure and intra-abdominal pressure. तो वो दोनों प्रेशर इक्वलाइज करने से क्या होता है, तो एक इक्विलिब्रियम आता है. तो वही कोशिश कर रहे हैं हम उनके ऊपर. आज थोड़ा सा डिफरेंट ट्रीटमेंट टेक्निक होगा. ये मोर सो ऑन ऑस्टियोपैथिक ट्रीटमेंट टेक्निक अदर देन कायरोप्रैक्टिक. कायरोप्रैक्टिक इज वेरी मच एडजस्टमेंट होता है, अलाइनमेंट होता है, रीसेटिंग बोन्स एंड जॉइंट्स होता है, उसमें आवाज़ कभी कभार निकलता है, पॉप्स एंड क्रैक्स. बट अभी हम ऑस्टियोपैथिक टेक्निक कर रहे हैं. दिस इज बेसिकली अ सोआस रिलीज. सोआस मसल टाइट हो जाता है, इनका तो बहुत टाइट है, तो वो रिलीज करने का कोशिश कर रहे हैं हम लोग. दिस इज बेस्ड ऑन ऑल ऑस्टियोपैथिक कॉन्सेप्ट्स एंड रिसर्च. तो हम अब निकल रहे हैं. सेम चीज़ हम लेफ्ट साइड से भी करेंगे. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डू इन्ग्विनल लिगामेंट. ये इन्ग्विनल लिगामेंट, उसको धीरे से हल्का से हम लोग प्रेशर देते हैं एंगल में. कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए. अपना को असुविधा हो ना, तो ठीक है. यूजुअली कोई दिक्कत नहीं होता है, यहाँ पे कुछ होता भी नहीं है अदर दैन बेसिकली नो बोन्स आर देयर, हार्डली एनी मसल्स. मोस्टली लिगामेंट होता है और अंदर से कुछ स्ट्रक्चर्स जाते हैं एंड इट्स वेरी मच एन एम्प्टी स्पेस सो टू से, क्योंकि उसमें फेमोरल ट्रायंगल नाम दिया होता है. क्योंकि उनका एसआई जॉइंट है तो हम थोड़ा सा हिप जॉइंट को मोबिलाइज करेंगे या रिलीज करेंगे. डन. विल डू द सेम थिंग इसमें लेफ्ट साइड में. देखते रहिए. क्योंकि हम पहले भी बता चुके हैं, अगर एनी पार्ट ऑफ द स्पाइन इज अफेक्टेड वी यूजुअली गो थ्रू द एंटायर चेन. तो हम हिप गए, अभी नी करेंगे, उसके बाद फुट एंड एंकल भी करेंगे. अभी क्वाड्रिटस लंबोरा मसल टाइट होता है, उसको रिलीज कर रहे हैं हम. वंडरफुल टेक्निक, बहुत अच्छा आउटकम होता है इसमें टू रिलीज क्वाड्रिटस लंबोरा. आई ऑलवेज लाइक टू रिलीज क्वाड्रिटस लंबोरम. रिलीज करने के बाद IT बैंड रिलीज कर रहे हैं हम. IT बैंड टाइट हो जाता है कभी कभार बिकॉज ऑफ डिसफंक्शन इन यूनियस मीडियस एंड DFL. तो इसीलिए हम उसका अभी IT बैंड रिलीज कर रहे हैं. पूरे तरह रखो. वी आर एक्टिवेटिंग द जी मीड यूनियस मीडियस. 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Dan pada sudah berfungsi nama bet up down. Very beneficial, technique to reset the sacroiliac joint. हम इसको पहले सेक्रम को न्यूट्रिशन काउंटर न्यूट्रिशन कैसे हो रहा है वो रिसेट कर रहा है. उसके बाद हम इनोमिनेट बोन का जो मोशन होना चाहिए एंटीरियर एंड पोस्टीरियर टिल्टी वो भी करेंगे. You always know I love to end any technique or treatment procedure with that active technique. तो वही हम करेंगे कि मैक्स को ग्लूटियस मैक्सिमस को एक्टिवेट करेंगे. उन्हें तो क्लियर हो गया 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. सो हम पेशेंट को ऑलवेज कि हम एक चीज़ में बिलीव करते हैं, टेस्ट करते हैं, ट्रिप करते हैं, फिर रीटेस्ट करते हैं. अभी उसी जगह पे है रीटेस्ट करने का. आगे झुकना मना है बिकॉज देयर इज लो बैक पेन इश्यूज और मैकेनिकल डिसफंक्शन. उसमें से उनको साइटिका जैसे स्यूडो साइटिका जैसे साइन एंड सिम्टम्स था. तो अभी देखते हैं आगे झुक पाते हैं या नहीं, या प्रॉब्लम क्या है. दोबारा आगे झुक देखें. दैट इज वंडरफुल. अब वंडरफुल. कोनो असुविधा कोनो एकदम ऑल एवरीथिंग परफेक्ट. तो ऐसे देखिए कि दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम दैट वी ट्रीटेड हिम तो और एनीवन एल्स. तो आपको भी अगर इसी तरह का प्रॉब्लम होता है हो रहा है तो बेझिझक हमको फ़ोन कीजिए. हमारा फ़ोन नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फर्स्ट कमेंट सेक्शन में देखिए मिल जाएगा. नहीं तो हमारा वेबसाइट है www.docsanjaysarkar.com. उसमें भी जाके आप बुक कर सकते हैं मेरे साथ अपॉइंटमेंट. सो अंटिल नेक्स्ट टाइम, स्टे फिट, स्टे हेल्दी.